हेलो हाय दोस्तों मैं आपके सामने आज स्ट्रीट लाइट जो कि बहुत कम लोग इसे रिपेयर कर पाते हैं। तो ये स्ट्रीट लाइट वारंटी पीरियड के इन होते हैं तो कंपनी अपने को मरम्मत करके देती है या रिप्लेसमेंट करके देती है। बाकी जो आउट ऑफ वारंटी हो जाते हैं तो उसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। बहुत से लोग घर पे भी इसको रिपेयर कर सकते हैं। जानकारी के तौर पे मैं आपको इसकी मालूमात बताता हूँ। अभी देखिए जैसा ये देख लो, इसका ये एक हिस्सा जल रहा है, बाकी दो हिस्से नहीं जल रहे हैं। सबसे ज़रूरी बात इसमें एक होती है कि इसको रिपेयर करने के पहले इसको समझ लेना ज़रूरी रहता है। अभी हम इसको ओपनिंग करेंगे। अभी आपके सामने बताता हूँ, आप इसको देख लीजिए। शुरू में तो मैं आपको एक डायग्राम पे बताता हूँ कि ये एलईडी, ये जो एसएमडी एलईडी है ये किस तरीके से लगी होती है, आपको बताना जा रहा हूँ। दोस्तों इसमें हर एलईडी सीरीज में लगा हुआ है और ये जो लाइनिंग दिख रही है ये सीरीज में लगी है। उसके बाद ये सीरीज में लगी है, ये सीरीज में लगी है। ये है उसका पॉजिटिव सिरा, ये है नेगेटिव सिरा। अभी ये जो दिखती है ब्लू कलर की लाइनिंग, ये पॉजिटिव ट्रैक है। तो ये हर एलईडी सीरीज में लगा है। जैसे हमने नीला निशान किया है ये प्लस, और ये जो काला निशान मालूम पड़ रहा है ये काला निशान माइनस। आपके जानकारी के लिए मैं और एक बार देख लो, ये काला निशान, ये माइनस। देख लीजिए, आपको दिखाई देता होगा ये काला निशान, ओके, ये माइनस। और ये जो नीला निशान दिखाई दे रहा है देख लीजिए, ये नीला निशान जो जा रहा है ये प्लस। अब ये सब सीरीज में लगी है। कितनी लगी है सीरीज में? काली निशान से प्लस से ये 3 बाजू जाती है। शुरू से ये एक लाइन इधर की देख लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 एलईडी है इसमें। और यहाँ पे आता है इसका 36 वोल्ट। ये पैनल है 30 वाट, ओके। अभी इसमें इसको शुरू से कैसा चेक करेंगे? सिंपल स्टिक है, आप मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं। देख लीजिए, मैं बताता हूँ आपको। मल्टीमीटर को 10 के रेंज पे रखिए, देख लीजिए 10 के नजर आया। और एक कॉमन, ओके। अभी ये एसएमडी एलईडी जो होती है, ठीक से बताता हूँ आपको। इसका ये सिरा माइनस प्लस ये जलने लगी, मतलब ये एलईडी सही है, ओके। अगर ये प्लस माइनस बदल के लगाते हैं तो नहीं जलेगी, ओके। तो सिंपल सी स्टिक है। शुरू में अपने एलईडी जला के देखना है। ये इस तरफ की लाइन चालू है, इसमें सब एलईडी जल रहे हैं, ओके। अभी इसकी ये जो एक लाइन हो गई, अभी ये दूसरी और चलते हैं। ये 5 नंबर एलईडी नहीं जल रहा है इसका। अभी ये एलईडी हम रिप्लेस करेंगे, देख लीजिए, वो भी आपके सामने ही रिप्लेस करेंगे, ठीक है दोस्तों। इसको रिप्लेस करने के लिए मेरे पास में ये जो पुराना वाला
9 वाट या 7 वाट का एलईडी बल्ब होता है, इसकी एलईडी हम निकालेंगे और ये निकाल के आपको इसमें डलवा के बताते हैं। ओके, इसको निकालने का सिंपल और आसान तरीका बताता हूँ। ओके, अब हम जूनी एलईडी रिप्लेस करने के लिए निकालते हैं। देख लीजिए इसको किस टाइप निकालते हैं, ये मैं आपके सामने ही निकाल रहा हूँ, देख लीजिए। ओके, इसे थोड़ा पेस्ट लगा देना। पेस्ट लगाने के बाद ये देख लीजिए, हमने SMD एलईडी निकाल लिया है वहां से। अभी नया रिप्लेस करते हैं। दोस्तों, इसके पुराने किट से निकालने के लिए सिंपल और आसान तरीका ऐसा होता है। दोस्तों, यहाँ आप मोमबत्ती लगा सकते हैं या तो दिया भी जला सकते हैं। देख लीजिए अभी हम पुराने किट से इसे निकाल रहे हैं। देख लो दोस्तों, ये हमने निकाल लिया है। ये नया डालने जा रहे हैं। इसमें ये जो छोर आता है जिसमें बड़ा सा ये प्लस होता है और इसमें जो छोटा वाला छोर आता है, देख लीजिए, ये माइनस होता है। ओके, अभी हम इसे रिप्लेस करवाएंगे। ये रिप्लेस हो चुका है, अभी इसे चेक कर लेते हैं। देख लीजिए दोस्तों, ये एलईडी जल गई हमारी। ओके, उसके बाद ये चेक करते हैं, उसके बाद ये चेक करते हैं, इसके बाद ये चेक करते हैं, उसके बाद ये चेक करते हैं, ये चेक करते हैं। तो दोस्तों, इस सेकंड वाली लाइन में एक एलईडी खराब हुआ था, वो रिप्लेस कर चुके हैं अपन। अब उसको रिप्लेस करने के बाद और जला के देखेंगे और देखिए सीरीज में ही काम करना है। ओके, इससे आप हर एलईडी पे वोल्टेज नाप सकते हैं। देख लीजिए, जैसे अभी हम बताते हैं आपको मल्टीमीटर पे। ये देखो मल्टीमीटर, देख लो, आपको थोड़ा नजदीक देख लीजिए दोस्तों। अभी इसको वोल्टेज नापते हैं। ये माइनस और ये प्लस। ये प्लस में वोल्टेज आ रही है लगभग 35। ओके, ये 35 वोल्टेज या 37, वो थोड़ा अप डाउन होते हैं। ये जल चुके 35, 2 वोल्ट से कम होते रहता है। रिप्लेस कर चुके। ये हमारा फोकस जल चुका है अभी। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए।